आज ये जो सर्वाइकल कैंसर है एच उसके सतर्कता के लिए और उसके वैक्सीनेशन के लिए जो हमारे स्वास्थ्य फाउंडेशन और आई के तरफ से आज ये कैंप पूरा ऑर्गेनाइज किया गया है जिसमें 9 साल से 20 साल के जो लोग हैं जो लड़कियां हैं उनके लिए ये फ्री ऑफ कॉस्ट है जिनको स्वास्थ्य फाउंडेशन की तरफ से ये हमको आज मौका मिला है बेसिकली ये कैंप जिस चीज़ के लिए किया है वो सर्वाइकल कैंसर है सर्वाइकल कैंसर का जो फ्री वैक्सीनेशन है फ्री वैक्सीनेशन जो वैक्सीन बहुत ही महंगे चार से छः हजार के रेट में बाहर मिलती होगी या फिर जो भी है उसके हिसाब से यहाँ पे आज नौ से बीस साल की लड़कियों के लिए ये फ्री करवाया गया है इसलिए कि लोगों के बीच में इसका अवेयरनेस बढ़े जिसके वजह से पूरे इंडिया में आज भारत में सर्वाइकल कैंसर के बहुत सारे पेशेंट्स हैं जो मैक्सिमम कैंसर के पेशेंट सर्वाइकल कैंसर के लेडीज़ के बीच में बहुत सर्वाइकल कैंसर है तो उसका अवेयरनेस करने के लिए और ये वैक्सीन लोगों ने लेनी चाहिए लोगों तक ये वैक्सीन पहुँचनी चाहिए उसके लिए ये हमारी कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वैक्सीन पहुँचे और इसीलिए आज ये अवेयरनेस कैंप लिया है जिससे जन जागृति हो लोगों तक ये कैंप पहुंचे और लोगों को ये समझे कि सर्वाइकल कैंसर का जो वैक्सीनेशन है वो लेना कितना ज़रूरी है और कितना इम्पोर्टेंट है इसीलिए आज ये सनफ्लावर हॉस्पिटल डॉक्टर जय जी देशमुख इनके और पूर्वाजी देशमुख इनके आ, स्थान पर हमने इनके साथ के साथ हमने ये आज आयोजन किया है आम्ही असोसिएशनच्या ज्या काही योजना असतात त्या युज्युअली डेंटिस्ट करता किंवा डॉक्टर्स करता असतात पण यावेळेला आम्ही मुद्दाम डेंटिस्टच नाही तर आमच्याकडे जेवढे स्टाफ आहेत ऑक्झिलरी स्टाफ म्हणजे अटेंडंट्स आहेत नर्सेस आहेत सो आम्ही एक मेजर एक ऑब्जेक्टिव्ह हो ठेवला होता की डेंटिस्टच नाही पण त्यांचे नातेवाईक पाजारचे जे आमच्याकडे काम करतात त्यांचे सगळे सगळ्यांना आम्हाला इन्व्हॉल्व्ह करायचं होतं त्याच्यामुळे हा ड्राईव्ह फक्त आम्ही असोसिएशन पुरता मर्यादित न ठेवता आम्ही अख्ख्या म्हणजे सोसायटीमध्ये लोकल लोकांपर्यंत आणि मेनली जसं सर म्हणाले की आम्हाला अंडर प्रिव्हिलेज लोकांना जास्त हेल्प करायची होती आणि बाकी दीपिका मॅडमने तुम्हाला सगळं आहे एच व्ही व्हॅक्सिनेशन आणि मिस्टर पुष्कर पण आम्हाला जॉईन झाले होते त्याच्यामुळे आम्हाला अजून पुढे मोठे कॅम्प्स घेऊन अजून त्या लोकांपर्यंत पोहोचता येईल मी डॉक्टर पूनमोरिया प्रेसिडेंट इलेक्ट आय डी नागपूर बँक अभी अभी जैसे वैक्सीनेशन का हम लोगों ने सब डॉक्टर दीपिका मिस्टर अभिषेक डॉक्टर तुषार शराव डॉक्टर जे जोशी के मुझसे सुना है इस वैक्सीनेशन में मुझे एक पॉइंट ऐड करना है जो मैंने महसूस किया है सबसे पहले तो वी आर फॉर्चुनेट इनफ कि हमको कैंसर के अगेंस्ट कोई वैक्सीन है जो कैंसर को रोक सकता है ये इसमें ही बहुत बड़ी बात है उस पर से जितने लोगों को हम लोग प्रमोशन करने जा रहे हैं तो सबको मन में ये धारणा है कि ये कैंसर वैक्सीनेशन इन फर्टिलिटी को प्रमोट करता है इससे इनफर्टिलिटी होती है ये को हमारे दिमाग से निकालना बहुत जरूरी है, क्योंकि इस से किया गया। तो मैं हर जनता जनादल से रिक्वेस्ट करूंगी कि अपने घर के फीमेल्स को चाहे बड़ी उम्र की चाहे छोटी उम्र की जरूर वैक्सीनेट करके इस ग्रेडफुल कैंसर से उनका प्रोटेक्शन करें नमस्कार मेरा नाम डॉक्टर दीपिका चंदोक है स्वास्थ्य फाउंडेशन आज यहां जो हमने कैंप लगाया है वो तो सर्वाइकल कैंसर का वैक्सीनेशन है सर्वाइकल कैंसर आपको मैं बताना चाहूंगी इज द सेकेंड लार्जेस्ट कैंसर इन विमेन इन इंडिया तो हर आठ मिनट में एक महिला की मृत्यु अपने भारत देश में इस कैंसर की वजह से हो रही है अगर हम ग्लोबल स्टैटिस्टिक्स देखें तो पूरे विश्व में जितनी मृत्यु होती है सर्वाइकल कैंसर की वजह से उसमें से सत्ताईस मृत्यु सिर्फ हमारे भारत में हुई है और दुर्दैव की बात यह है कि आज एक परसेंट से भी कम महिलाएं अपने देश में वैक्सीनेटेड है इसका कारण बेसिकली दो है एक ये है कि इसके बारे में अवेयरनेस अभी भी कम है लोगों के मन में काफी डर है लोगों को लगता है ये कोविड जैसी वैक्सीन है लेकिन ये वैक्सीन कोविड जैसी नहीं है दिस वैक्सीन इज गिवन सिंस लास्ट ट्वेंटी ईयर्स तो लास्ट बीस साल से करोड़ों महिलाओं को पूरे जग भर में ये वैक्सीनेशन हुआ है और दूसरा रीजन है कि ये वैक्सीन काफी महंगी है इस वजह से ये वैक्सीन गर्ल्स तक नहीं पहुंच पाती है महिलाओं तक नहीं पहुंच पाती है डब्ल्यू एच गाइडलाइंस मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी डब्ल्यू के अकॉर्डिंग नौ से बीस साल में मिनिमम एक डोज लगता है एक से दो डोज लेने चाहिए और इक्कीस से फोर्टी uh, फाइव तक थ्री डोजेस टू टू थ्री डोजेस लगते हैं तो दीजा मैं डब्ल्यूएचओ गाइडलाइंस में सभी से अनुरोध करती हूँ कि अपने आप को सुरक्षित करें और इस भयानक बीमारी से बचाएं। तो अभी तक आ, 100 गर्ल्स का वैक्सीनेशन हो चुका है हमारा टारगेट ऑलमोस्ट मोर देन 500 गर्ल्स है सो वी आर स्टिल कंटिन्यू स्वास्थ्य फाउंडेशन गए साढ़े तीन साल से सर्वाइकल कैंसर पे काम कर रही है और अब तक हमने पच्चीस हजार से भी ज्यादा

पुष्कळ सारे जे अंडर प्रिव्हिलेज मुली आहेत त्यांच्यासाठी आम्ही स्वास्थ्य वृक्ष फाउंडेशन सोबत घेतली आहे स्वास्थ्य वृक्ष फाउंडेशन संस्थेला आदित्य बिर्ला ग्रुपकडनं सपोर्ट आहे या व्हॅक्सिनसाठी आणि नऊ ते दोन वीस वयोगटासाठी हे वॅक्सिन आम्ही पूर्ण फ्री ठेवलं आहे साधारणतः पाचशे लोकांनी याच्यामध्ये रजिस्ट्रेशन केलेलं आहे आणि म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली आमचं टार्गेट आहे की पाचशे लोक याच्यामध्ये वॅक्सिनेटेड होतील इंडियन मेंटल असोसिएशन ने पहिल्यांदा अशा प्रकारचा काही हा उपक्रम हाती घेतलाय